नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल कैलीग्राफी गुरुजी में। तो आज के इस वीडियो में हम लिखने वाले हैं 50 पक्षियों के नाम। अगर आप भी 50 पक्षियों के नाम लिखना सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक देखिए और PDF डाउनलोड करना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, PDF डाउनलोड करिए और देखकर उसमें से लिखिए। वीडियो को अभी तक देख रहे हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक तो सब्सक्राइब वाले बटन को दबाएं और बगल में बने घंटी को ऑल पर सेट कर लें।